हर इब्तदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़िक्र नबी बुलंद है ज़िक्र खुदा के बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। की हाल चाल है? उम्मीद है तुसी सारे ठीक ठाक फिट फाट राजी खुश हो। मैं मोहम्मद काशिफ, तुसी वेंदे पे हो यूट्यूब चैनल KWP व्लॉग। दोस्तों आज दी वीडियो 4000 ते ओ 4000 जिमें कि गया क्या बई घट, बल्कि घट नहीं सारियां तू घट, सारियां तू घट नहीं 4000 इस कीमत ते कोई बंदा सूट के विखावे चैलेंज करे सा ते इहो जिहा सूट के विखावे चैलेंज करे सा। दोस्तों जिन दी किस्मत लेना उससे मैं तो लै नहीं सकता, जो ना इतनी ज़मीन ते ना ही हालात इजाज़त देंदे। ते बाकी ट्रैक्टर जितू वेखो VIP कीमत देखो सारियां तू घट 3600 की 3000 की कीमत, 3000 भी है इस कीमत तू क्रॉस हो चुके हैं। उस कीमत ते 4000 रुपये लभदा है। तो ट्रैक्टर का मुकम्मल रिव्यू तुहानूं असीं कराइंदे हां, जिवें कि अगे हर वीडियो बनाइंदा एवें तरह। ते बाकी कीमत भी तुहानूं दस्सदे हां, लोकेशन भी दस्सदे हां, ते सारा कोई मालिक दा नंबर भी दिंदे हां। वीडियो एंड ताईं वेखसो सारियां गल्लां दी समझ लग जासी। जे मेरे नाल रबता बात चुकार के आखसो तो नंबर कोई ना दिता तो फलां कोई ना कीता ये वो ते मोड़ उस टाइम वो गल गलत होसी। वीडियो पूरी वेखसो ते चस होसी अज वाली वीडियो दी। बाकी ट्रैक्टर दा रंग दोबारा होके लै गया, क्योंकि जेड़ा मॉडल अगे तुहानूं मैं दस्सदा पिया, मॉडल जेड़ा तुहानूं मैं दसना है या वेंदे पे हो तुसीं, ये मॉडल पाकिस्तान दूए नंबर ते आया हा। ट्रैक्टरां चों दूए नंबर ते मॉडल आया होया है 4000 ते मुड़ काफ़ी सारा अरसा हो गया है। अज जेड़े एंड ते आए मॉडल वो वाले मॉडल दोबारा रंग हो के पता नहीं इस तो ही भैड़ हालत गए पैण, तो यह तो मुड़ पहले आया सारियां तो। पिछले टायर जहरी गल है, जो कीमत घट है तो टायरां दे पल्ले की शा सी, टायर बिल्कुल नॉर्मल लेवल वाले पिछले, लेकिन ये है भाई बोएं वाह सकते हैं हाली टाइम ही इंज पुइयों बंद हो के खलोंदे नहीं भाई गड्डी खलो जाए। लिंकां कई नहीं लगियां हुई, मैं भी नहीं पूछा भाई लिंकां नाल डिस्टेंट ना डिस्टेंट, ये मालिक नूं पता, तुसीं खुद रबता करके मालिक कोलों पहुँच सकते हो। तो बाकी हुक लगी हुई है ट्रैक्टर नूं, हुक तो मुड़ जिहड़ी शै कस्सी हुई है वो तो थोड़ी है, जहरी गल हो तो तुसीं रोला पा के लैनी है। त्रुट्टा हुआ कोई नहीं ट्रैक्टर, पिछले हिस्से चू PTO चालू है बिल्कुल ठीक ठाक। तो बाकी सारा तुसीं खुद ही वेंदे आउंदे हो, मैं भी नाल दस्सदा जांदा तुहानूं। बाकी यार जेड़े घट कीमत ते 4000 सुडेंदे हो तां उन्हां दे काणे समझो भाई गिफ्ट, ते गिफ्टां दा ही प्यो गिफ्ट, निक्का जिहा गिफ्ट भी नहीं है। टायरां पिछलियां दी अगे गल दस छड्डी है, रिम ही रंग होए होण, एक्सल दूई साइड वाला देसी आ, ये साइड वाला वेंदे आ भाई केड़ा एक्सल है। अगर नज़दीक तू कैमरा गया तो पता लग जासी कि मालिक नाल तुसीं रबता खुद करके मालिक कोल पहुँच ली सो, एडी टेंशन वाली हो गल कोई नहीं। बाकी बैटरी रखी हुई है तो बैटरी भी शायद निक्की रखी हुई है 17 प्लेटी। डीजल फिल्टर एक लगा हुआ, दूआ कोई नहीं लगा हुआ तो है ना गल है वेखनी है भाई पुइयों जगह खाली तो काजी ने छड़ी हुई, लगा हुआ है। बुलाक बिल्कुल साफ खलोता है, बेदाग बुलाक कोई नहीं, साफ ते सुथरा बुलाक के। गेयर वाले हिस्से का मालिक तो आंदा ढेर टाइट ट्रैक्टर, मतलब गेयर भी कमी किसी किस्म की भी काई नहीं। ये लगे हुए हिंस लिखे हुए, मतलब कंपनी के नंबर कोड कंपनी के होंगे, ट्रैक्टर के कोड होंगे। ये वैसे बलर कराने चाहिए, अगर मालिक आखन तो मैं तो करन तैयार होंदा, अगर मुड़ मालिक ही नहीं आते तो उन्होंने अपनी शौक की गल। तो बाकी अगले टायर चंगे खलोते हैं, 8 तो 10 एक आने खलोते हैं अगले टायर। शो का रंग दोबारा रंग हो के लत्था खलोता है, थलों पीली कुटीन निकली खलोती है, इतने रंग चोन ही पे दिसदा। पर जी कीमत है उस कीमत के सिर तो 4000 सूतरिया होया बंदा 17 लाख तक कोई नहीं दिंदा। तो इनकी कीमत अगे तुस आप पढ़ लीए, मजीद मैं कन्फर्म तुहानूं कीमत दस छड़ेसा, जितनी मालकां लेनी है वो तुहानूं कीमत दसेसा। बंपर लगा हुआ है, सीट भी लगी हुई है तो हुक भी लगी हुई है, मतलब एक्स्ट्रा समान मुकम्मल। एक फोटो ये जिमें तरह मैं फोटो कर लगे 3 फोटो के 4 हैं, वो तुहानूं भी खा छड़ेंदा मैं फोटो। तो दूआ फोटो है, मतलब कि ये फोटो क्यों मैं बेच लाया है, जो टैंकी वाला काक कोई नहीं बल्कि उत्ते ढक्कन कसना ही नहीं कहने वाला। चलो है तो सही नहीं यार, इन जड्डू तू ही ना कर, बिजली ना कर, ट्रैक्टर चंगा पल्ला है।
हला यार ट्रैक्टर चंगा है। हाइड्रोलिक पंप वेखो ना फीएट का लगा हुआ है, फोर्ड का अपना नहीं, फीएट का कमाल हाइड्रोलिक पंप होंदा है। हुण आ जाओ तुहानूं कीमत दस्सां, लोकेशन दस्सां, मॉडल दस्सां, सारियां गल्लां जेहड़ियां रह गईयां खुद आके मैं और पा लिया। अज दी वीडियो यार 4000 दी, ते हर बंदा यार चाहता है भाई सानू घट कीमत ते गड्डी लभे, ते जेहड़ी कीमत तुसां उत्ते ट्रैक्टर ते पहाड़ लईए या वेख लईए, सेम उसे कीमत ते ट्रैक्टर है। ते हर बंदे दी यार अज पाकिस्तान महंगाई इतनी है बई इन्हां कीमतां लभदा कोई नहीं भाई। बहुत सारे लोगों दी ना यार कालां भी आईयां, मैसेज भी आए भाई यार ये घट कीमत ते सान कोई सूट दे ट्रैक्टर नहीं लद्दा। जो लद्दा है तो मैं आके उत्ते बड़ा सारा कार के लिखी है भाई इनकी कीमत इतनी है। बाकी कल वाली वीडियो भी मेरी मिस हुई, मेरी अपनी तबीयत ना सही होने की वजह तो। एक इत्ते करके ना मराल है उसनू पीड़, एक इदे करके मतलब कि दोवियां साइडां हल हणू असीं दस देंदे उन्होंने बड़ी ढाडी पीड़। शाम वेले जाके एक तवीज़ लिया हा आए गाले नज़र आ रहा उसी पाई बैठा, कुछ बचत है अगे नालों। उस दी वजह तू मुड़ इन्हां दी वजह तू सिर नू पीड़, हल्का हल्का बुखार हो जाना, सारे जिसम दर्दां होनियां। मुड़ो दिल ना किता मैं वीडियो बनावा, हुण भी है सही लेकिन अगली हालत चू कुछ घट। मैं आगे चलो हो सकता है जाट नू काम वध जाए, फिर जो घट असीं वीडियो तो बना ही लईए। तो कीमत अगे बहुत ढेर घट है, तो जे हाली भी तुहाने 4000 ना आवे पसंद कीमत अल्लू या किसी लिहाज नाल, तो मैं होर भी खावन नूं भी तैयार हाँ, परेशान नहीं होना। तो बाकी हाली तो जे तुसीं साडे चैनल नूं सबसक्राइब नहीं किया, सबसक्राइब कर छड्डो, घंटी दे निशान नूं आल ते कर छड्डो। ते ट्रैक्टर दी सारे तो पहले तुहानूं मैं लोकेशन दस्सदा जावां, जो लोकेशन दा मोड़ बंदा किवें जा गल्लां जांदियां बोल भी मैनूं। ते मैं आगे चलो सारे तो पहले वो लोकेशन मैं दस दी। लोकेशन मक्कुआणा बाईपास फैसलाबाद, उत्ते खलोता है ट्रैक्टर। मालिक का रबता नंबर तुहानूं मैं देंदा हाँ, वो तुसीं खुद रबता करे सो। तो मैं भाई जितना एक अगे तुहानूं विखाया है उतना एक ही मैनूं पता हा, विचों मैं कोई नहीं पूछया। तो उंज एक गल मैनूं मालूम होंदी है बई जेहड़ी गड्डी इस लिहाज है यो जी है, मतलब कि फर्ज किता तुहानूं आपनूं पता लग गया उसी भाई कीमत इतनी घट होवे तो मुड़ हर शा वलैती तो काई नहीं होनी गड्डी समझदार हो, मेरे नाल देर जाने वाले हो चीज़ हर शा वलैती कोई नहीं होनी, बल्कि हर शा देसी भी हो सी। ते बाकी जितनी एक का समझ तुहानूं दस छड्डी गल, जेहड़ी गल दा कोई नहीं पता वो खाई नहीं दसनी गल, एवें छड्डी जावां भाई आ फलानी शाह देसी है तो फलानी शाह वलैती है, यार गलत गल ही होंदी है। मुड़ कूड़ मारन एक किस्म कूड़ ही बनता है ना। तो ट्रैक्टर बाकी फैसलाबाद की लोकेशन का है, गल हुआ सकवी भाई फैसलाबाद वाले बंदे किवें दे होंदे ने, तुसीं इन्हां गल्लां नूं जानदे हो सो खुद। जो अगे मैं काफ़ी सारिया वीडियो दस्या, तो जेहड़े किसी बिरा पुछना हो भाई व्हाट्सएप नंबर मैं तुहानूं देंदा हाँ, तो उस ते मेरे नाल रबता करके पुछ लिया भाई फैसलाबाद वाले बंदे किवें दे होंदे। तो बाकी अगर तुसें मेरे को वीडियो अपलोड करावनी है तो वो मैं अपना नंबर तुहानूं देंदा हाँ, मेरे नाल रबता करके तुसीं मैनूं वीडियो सेंड करो, मैं तुहाडी वीडियो जरूर अपलोड करे सा ते अपने हर लिहाज नाल बेहतरीन बना के अपलोड करन दी भी कोशिश करे सा। ते बाकी जेहड़े नंबर है 0332 062 75 83 व्हाट्सएप बनी हुई है, व्हाट्सएप रबता करो। तो हुण ट्रैक्टर वाली पास चल तुहानूं लैके आवां भी ट्रैक्टर की किवें गल है, ये की गल है। तो ट्रैक्टर सारे तो पहले 66 मॉडल, लोकेशन अगे दसी है मक्कुआणा फैसलाबाद बाईपास, उत्ते खलोता है। तो अखीरली गल कीमत तुसा यार अगे उत्ते भी पढ़ी है मजीद। हुण मैं भी तुहानूं दस्सना चाहां भाई कीमत यार मेरे दस्सण च केड़ी बके नवीं हो जानी है। उस महीना आखे इन्हें 7.5 लाख रुपया, मतलब भाई 7.5 लाख असां लेना है तो असां गड्डी देवनी है, लेना तो नहीं मतलब भैया इस चूँ कोई कमी पेशगी भी मौके पर हो जासी, तो मतलब गल का पता लग गया भाई 7 लाख ताईं गड्डी बनने वाली है।
ਤੇ ਨੰਬਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਵੀਰਾ ਦਾ ਉਹ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਹੀ ਤੇ ਕਰਕੇ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਅਸੀਂ ਮਿਲਸਾਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ 'ਚ। ਇੱਦਾਂ ਤਾਈਂ।